वृंदावन धाम से बोला कम से कम। अरे जी पट तो खोल ले कम से कम भैया। हम तुम राधे राधे सभी राधे राधे हम तुम राधे राधे तुम सभी राधे राधे हम सबके हृदय से जो आवाज राधे राधे हम सबके हृदय से आवाज राधे राधे। गोविंद भगवान की। हाँ भक्तों, सुखदेव जी समझाते हैं, हे राजन परीक्षित, आज भगवान कन्हैया वृंदावन में बड़े हर्ष उल्लास के साथ में रास क्रीड़ाएं कर रहे हैं। सुखदेव जी समझाते हैं, राजन परीक्षित, भगवान कन्हैया ने 7 वर्ष की उम्र में गोवर्धन महाराज को उठा लिया। आज भक्तों जब गिरिराज को उठाया है, 7 वर्ष की उम्र थी श्याम की। हाँ भक्तों, आज गिरिराज पूजन कराने के बाद आप हमारे नाती के द्वारा, सनोज के द्वारा सुन रहे थे कि राधा माधव की कथा को श्रवण किया। इसके